उत्तर प्रदेश के आगरा जिले के पारस अस्पताल का वीडियो वायरल हो रहा है, जिसमें अस्पताल के संचालक बता रहे हैं कि 26 अप्रैल की सुबह 7 बजे ऑक्सीजन बंद करने की मॉक ड्रिल की गई। मॉक ड्रिल में 22 मरीजों की मौत हो गई थी। 74 मरीज बचे, जिनके तीमारदारों से ऑक्सीजन सिलेंडर मंगवाए गए। इस मामले में जिलाधिकारी पीएन सिंह का कहना है कि मामले की न्यायिक जांच कराई जाएगी। जिस समय आगरा में कोरोना संक्रमण पीक पर चल रहा था, उस समय आगरा के पारस अस्पताल में 96 मरीज भर्ती थे। इस कथित मॉक ड्रिल के बाद 22 मरीज कम हो गए। उस समय सर्वाधिक मौतें भी इसी अस्पताल में हुई थी। मॉक ड्रिल का समय सुबह 7 बजे से बताया है।